वीडियो शुरू होने से पहले बताना चाहूँगा, आप अपने ईयरफोन पे लिखे एल को अपने लेफ़्ट साइड में और आर को अपने राइट साइड में लगा लीजिए। शुएब ने अपनी बाइक स्टार्ट की और थोड़ी ही देर लगी शुएब को घर पहुंचने में। शुएब ने अपनी बाइक पार्क की ही थी कि बारिश शुरू हो गई। उत्तराखंड के एक छोटे से गांव से शुएब अपनी ग्रेजुएशन पूरी करने यहाँ दिल्ली आया था और ये उसका लास्ट ईयर था कॉलेज में। डिनर करके शुएब दिन भर की खबरें देख ही रहा था कि उन्हीं खबरों के बीच एक खबर और सुनाई दी। चलिए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। एक आईआईटी के छात्र ने अपने घर की छत से कूद के आत्महत्या कर ली। छात्र का नाम शुएब बताया जा रहा है। ये चेन्नई के प्लेस में एक रेंटेड अपार्टमेंट में रहता था। शुएब की दिल की धड़कन एक पल को थम सी, क्योंकि अभी जो डिटेल्स उस खबर में बताई गई थी वो खुद शुएब की ही थी। उसने टीवी पर रिपोर्टर की ओर देखा तो इस बार वो दंग रह गया, क्योंकि इस वक्त टीवी पर जो रिपोर्टर दिखाई दे रहा था वो कोई और नहीं, खुद शुएब ही था। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था तो उसने टीवी को करीब से देखा और एक झटके से रिपोर्टर ने शुएब का गला पकड़ लिया। शुएब की सांसें लगभग बंद हो चुकी थी। आँख खुली तो देखा वो अपने बेड पर सोया हुआ था। वो होश में बस आया ही था कि उसे अपनी किचन से किसी औरत के हंसने की आवाज़ें सुनाई दी। हिम्मत तो नहीं थी, लेकिन डरते डरते शुएब ने हिम्मत जुटाई और उन्हीं सहमे कदमों से आगे बढ़ते हुए आवाज लगाई। कौन है वहां पर? अंदर जाकर देखा तो अंदर कोई नहीं था। शुएब ने इसे अपना वहम माना और जाकर सो गया। इतनी रात गए दरवाजे की दूसरी तरफ कौन था ये देखने की हिम्मत शुएब की नहीं थी, लेकिन डरते डरते उसने दरवाजा खोला तो उसका दोस्त एंथनी सामने रोते हुए उससे मदद मांग रहा। एंथनी खून में लथपथ था तो उसने एंथनी को अपने बेड पर बिठाया और किचन में फर्स्ट एड बॉक्स लेने गया। बॉक्स लेकर बस आया ही था वो, पूरे कमरे में एंथनी कहीं भी नजर नहीं आया। शुएब की नींद टूटी कि तभी दरवाजे की दस्तक शुएब के दिल की धड़कनों को और तेज कर दिया था कि तभी दरवाजे की दूसरी ओर से एक आवाज आई। दरवाजा खोलो, मैं हूँ तेरा अब्बू। दरवाजे पर शुएब के अब्बू थे। उसकी जान में जान आई और उन्हें अंदर बुलाया। दोनों ने कुछ देर बातें की और फिर दोनों सो गए। शुएब की आंख लगी ही थी कि उसे सीढ़ियों से किसी के छत पर जाने की आवाज सुनाई दी और उठकर देखा तो पूरे कमरे में उसके अब्बू कहीं नहीं थे। वो कमरे से बाहर निकला तो देखा सीढ़ियों से ऊपर उसके अब्बू जा रहे थे। वो दौड़ता हुआ टेरेस पे गया और जाकर देखा कि उसके अब्बू टेरेस के किनारे। क्या हो गया ये आपको अब्बू? तो उसके अब्बू ने शुएब की तरफ पलट कर देखा और एक अजीब सी ही आवाज में हंसने लगे और टेरेस से नीचे कूद गए। वो चीखता हुआ भागा और नीचे झाँक कर देखा तो नीचे कोई नहीं था। वो डरता हुआ पीछे हट ही रहा था कि पीछे किसी चीज से टकराया। पलट कर देखा तो आकृति खड़ी थी। उसे खुद की आंखों पर यकीन नहीं हुआ।
क्योंकि आकृति को मरे हुए 3 महीने बीत चुके थे। वो शुएब के करीब आ रहे थे और शुएब अपने डरते और लड़खड़ाते हुए कदमों से पीछे हट रहा कि तभी शुएब का पैर फिसला। चलिए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। एक आईआईटी के छात्र ने अपने घर की छत से कूद के आत्महत्या कर ली। आज से छात्र का नाम लगभग शुएब 3 बताया जा महीने रहा है। पहले ये अचानक के शुएब प्लेस में और एक रेंटेड आकृति अपार्टमेंट में कॉलेज की रहता एक था। पार्टी में मिले। दोनों की काफी अच्छी पड़ रही थी और बातचीत कब दोस्ती में बदल गई पता ही नहीं चला। पार्टी खत्म होने के बाद शुएब ने अपनी बाइक पर आकृति को उसके घर पर ड्रॉप किया। आकृति बाइक से उतरी ही थी कि बारिश शुरू हो गई और माहौल एकदम फिल्मों जैसा हो गया। आकृति ने शुएब को फोर्स करते हुए कॉफी के लिए इनवाइट किया। बारिश भी काफी तेज थी तो शुएब भी मना नहीं कर सका। दोनों ने काफी देर बातचीत की और उसी बातचीत में दोनों एक दूसरे में कब मदहोश हो गए ये उन्हें भी पता नहीं चला। आँख अगले दिन सुबह ही खुली और अगले दिन जब आकृति कॉलेज आई तो सब उसे एक अजीब सी ही नज़र से देख रहे थे और उसका मजाक उड़ा रहे थे। फिर आकृति की एक फ्रेंड आई और उसे बताया कि कल रात जो कुछ भी आकृति और शुएब के बीच हुआ अब वो पूरे कॉलेज को पता था, क्योंकि शुएब ने उस रात का एक MMS बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया था। ये सब आकृति से बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने कॉलेज की छत से कूदकर आत्महत्या कर ली, ठीक उसी तरह जिस तरह शुएब की मौत हुई। इस स्टोरी को पूरा सुनने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही थ्रिलर और एडवेंचरिस्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए पुरानी किताब को। स्टे ट्यून्ड। इफ यू ट्यून आउट यू गोना बी लूज आउट।